कहा कि अगर औरतें बेपर्दा हो जाएंगी तो आवारगी बढ़ेगी। मोहम्मद यूनुस साहब, कुरान और हदीस के हिसाब से ये बयान गलत है या नहीं? देखिए, बर्क साहब का ये कहना कि इससे बेहयाई बढ़ेगी, तो इससे तो इत्तेफाक रखता हूँ, क्योंकि देखिए अगर बेपर्दगी आम हो जाएगी तो उससे बेहयाई के बढ़ने के जी बेहयाई तो बढ़ेगी, यकीनन बढ़ेगी। कैसे बढ़ेगी? क्योंकि जब बेपर्दगी आम होगी, मुझे थोड़ा मैं बेहयाई को रोकने के लिए ही इस्लाम। मैं समझना चाहती हूँ कि कैसे, अगर मैंने हिजाब नहीं पहना, एक मुस्लिम महिला ने वो पूरा सलवार सूट पहनकर निकल रही है, तो कौन सी बेहयाई करती? पुरुषों की निगाहों में तो पुरुष तो ऐसे रेप केसेस सामने आते हैं जहाँ 8 महीने की बच्ची से रेप हो जाता है और 80 साल की बुढ़िया से रेप हो जाता है, तो उसमें बेहयाई कैसे बढ़ती है? यूनुस साहब, जरा मैं डिटेल में समझना चाहूंगी आपसे। जी देखिए, आप इसको यूं समझ सकती हैं, आप सऊदी अरब में देखिए कि वहाँ पर्दा कंपलसरी है। सऊदी अरब नहीं, मुझे आप इसलिए मुझे बताइए कि बेहयाई कैसे बढ़ेगी? 8 महीने की बच्ची और 80 साल की बुढ़िया, सबसे रेप होता है, ठीक है ना? वही मैं आपसे कहना चाह रही हूँ, तो पर्दा कैसे? पुरुष की निगाहों का भी तो पर्दा इस्लाम में बताया गया है, जरूरी कि निगाहें फेर लो, निगाहें नीची कर लो, तो औरत ने सारा हया का ठेका औरत ने लिया हुआ है कि अगर औरत ने पर्दा नहीं किया तो बेहयाई बढ़ जाएगी। सड़कों पर क्या होने लगेगा? लड़के छेड़ने लगेंगे लड़कियों को। आप कह रहे हैं अगर लड़कियों ने अपने आप को नहीं ढका तो? ये कह रहे हैं आप? कैसे बढ़ेगी, जरा मुझे डिटेल में समझाइए, क्योंकि तमाम मुस्लिम औरतें आपका ये शो देख रही हैं, वो देखना चाहती हैं कि आखिर कौन सी बेहयाई कर देंगी वो अगर अपने घर से वो बुर्के और हिजाब के बिना निकलेंगी। टेनिस कोर्ट में सानिया मिर्जा भी बेहयाई कर रही होंगी आपकी नजर में? तो ये मेरे लिए तो देश का नाम रोशन कर रही थी, एक आइडल थी ना मर्दों के लिए। नहीं, मैंने आपसे क्या कहा? सानिया मिर्जा ने भी फिर कोर्ट पे जब वो शॉर्ट्स पहनकर खेल रही थी, चुस्त टी-शर्ट पहनकर खेल रही थी, तो वो भी आपकी नजर में बेहयाई होगी फिर तो? सर, देश का नाम रोशन नहीं किया होगा उन्होंने? देखिए, सानिया मिर्जा अपने माँ बाप का नाम रोशन नहीं किया होगा उन्होंने? देखिए, यहाँ पर जो टॉपिक है वो ये है, टॉपिक यही है कि औरतों का पर्दा, आपने कहा बेहयाई बढ़ेगी, आपने कहा इस बात से इत्तेफाक रखते हैं, तो मैं समझना चाहती हूँ कि कैसे बेहयाई बढ़ेगी, मुझे डिटेल में समझाइए। देखिए, जब एक औरत बेपर्दा निकलेगी तो उससे इम्कानात इस बात के हैं कि माहौल गलत होगा, और जब औरत कवर्ड होकर निकलेगी, कैसे माहौल गलत होगा? पुरुष अपनी भावनाओं पर काबू नहीं रख पाएंगे तो पुरुष की गलती है ना? पुरुष अपनी भावनाओं पर काबू नहीं रख पाएंगे तो पुरुष की तहजीब और पुरुष की गलती है। औरत की क्या गलती है इसमें? नहीं मैडम, देखिए, फिर तो जो छोटी सी बच्ची है, फिर तो एक मिनट सुनिए ना, अगर आपकी माँ बहन पर्दा नहीं करती तो क्या नीयत खराब होगी? देखिए, इस्लाम के कानून की बात हो रही है। घर में पर्दा नहीं करती, क्योंकि इस्लाम में घर में तो पर्दा करने के लिए नहीं कहा गया है, तो क्या उन औरतों से भी माहौल बिगड़ता है और नीयत खराब हो जाती है अपनी माँ बहन पर? नहीं होती ना? क्या कहा आपने? इस्लाम में पर्दा बाहर जाने के लिए ना, घर के अंदर तो नहीं है। हेलो, क्या हुआ? आवाज नहीं आ रही आपको? जी जी, जो महरम मर्द हैं, जो महरम मर्द हैं उनसे पर्दा नहीं है। जो गैर महरम मर्द हैं उनसे पर्दा है, बाप है, भाई है, बेटे हैं, उनसे पर्दा नहीं है। जो गैर महरम है उनसे पर्दा है। और अगर महिला अगर बेपर्दा निकलेगी तो पुरुष बेहयाई करेंगे, मतलब ये कहना चाह रहे हैं? कंट्रोल नहीं हो पाएगा, है ना? फिर वो लड़की छेड़ेंगे, क्या करेंगे? मुझे समझाइए, आज मैं समझना चाहती हूँ, आपको पूरा वक्त दे रही हूं। हेलो, आपको आवाज आ रही है अच्छे से? आप 4 बार सुनिए, मैं 5 बार आपको रिपीट करवाऊंगी, कोई दिक्कत नहीं है। आप मुझे डिटेल में समझाइए।